चीन के लोग अब इतनी सारी अलग अलग चीजें दोस्तों, खा चुके हैं चाइनीज कि लोग उन्हें देखे अब किसी चीन भी वाले मांस में स्वाद नहीं ऐसी आता है। चीज इसी खाते वजह जैसे से हम वहाँ देख के पर हमें अब उल्टी आती ज्यादातर है। लोग ईमो खाना पसंद करते हैं। असल में लेकिन ये अब एक देखिए ऐसी ये अलग चिड़िया है चीज खाना जिसका शुरू आकार कर दिया। बेहद बड़ा होता है। इसी के साथ ये देखो बेहद एग्रेसिव और काफी तेज रफ्तार से भाग भी सकती है। और चीन में इसकी खेती बेहद बड़े पैमाने पर की जाती है, जिसके लिए सबसे पहले इसके अंडों को हैचरी में डालकर उनसे कुछ इस तरह के चूजे निकाले जाते हैं। फिर उन्हें खिला पिलाकर सही आकार में बड़ा करके मार्केट में कटने के लिए भेज दिया जाता है। इसके बाद इसका मीट स्ट्रीट फूड के तौर पर बेचा जाता है।